जब पृथ्वी पर पानी था ही नहीं तो पहली बार बारिश कैसे हुई। दरअसल आज से 400 करोड़ साल पहले जब हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ तो उस वक्त पृथ्वी आज के मुकाबले काफी तेज घूम रही थी, इसीलिए 5 घंटे का दिन और 5 घंटे की रात होती थी। और जब उस समय पृथ्वी पर उल्कापिंड बरस रहे थे तो उन्हीं उल्कापिंड में से एक उल्कापिंड में पानी था जो पृथ्वी की चट्टानों में समा गया, और वही दूसरी ओर लगातार ज्वालामुखी विस्फोट हो रहे थे, जिसकी गर्मी की वजह से चट्टानों में जमा हुआ पानी वाष्प के रूप में अर्थ के एटमॉस्फेयर में जमा हो गया। और कुछ सालों बाद जब पृथ्वी ठंडी हुई तब बादलों में जमा हुआ पानी बारिश के रूप में धरती पर गिरने लगा। यह बारिश 2-4 दिन नहीं बल्कि लगभग 10 लाख साल तक हुई थी। इसी बारिश से धरती पर जीवन पनपा। लेकिन यह बारिश इतनी खतरनाक थी कि आज 400 करोड़ सालों के बाद भी पानी ने धरती की 75% जमीन को अपने काबू में कर रखा है।